नमस्कार एवरीवन, मैं हूं बबीता की रसोई में आपका स्वागत है यूट्यूब चैनल। तो ये हमारा मैंने ये लिया है, एक कटोरी पीस लिया है, कटोरी से कम है, आधी कटोरी है। ये है अदरक और कच्ची हल्दी। तो मैंने अदरक और हल्दी को अच्छे से वॉश कर लिया था, तो बहुत अच्छे से पीस लिया इसको। देखिए, ये अदरक को मैंने अच्छे से वॉश करके इसका छिलका निकाल दिया था। आप छिलका निकालेंगे तो ये वाइट हो जाता है, हर किसी को पता। और ये है कच्ची हल्दी, ये भी मैंने अच्छे से धो के वॉश कर लिया था बढ़िया से। इसके बाद पीस लिया है दोनों को मिक्स करके, इसलिए देखिए थोड़ा पीला है। और ये गुड़, तो मैं बना रही हूँ सर्दी जो जुकाम हो जाता है उसके लिए काढ़ा टाइप। तो मैंने रख दिया है कढ़ाई गैस पे, और इसमें मैं डालूंगी सरसों का तेल 2 बड़े चम्मच। देखिए हमारी कढ़ाई हो रही है गरम, तो मैं इसमें डाल दूंगी 2 चम्मच ऑयल। ये सरसों के तेल में बनाइए, बहुत अच्छा होता है। ये भी गर्म होता है सर्दी में, इसलिए मैं इसके डाल दिया मैंने सरसों का तेल। अब इसमें मैं डाल दूंगी थोड़ा सा अजवाइन, बहुत जरा सा। हमारा तेल हो गया गर्म, तो मैं डाल दे रही हूँ अजवाइन। अजवाइन हमारी जल जाए, इसके बाद मैं यही डाल दूंगी जो मैंने पीसा था। इसको अब अच्छे से चला लेंगे, बढ़िया से भून लेंगे इसे तेल में। 2 मिनट तक इसको भूनेंगे। देखिए बढ़िया से भूनने में लाल हो जाए एकदम हमारा ही, बढ़िया से इसकी हल्दी का कच्चापन चला जाए और अदरक का। तो बहुत अच्छे से भून लेते हैं। आपके पास घी हो तो आप घी में भी बना लीजिए, और वरना सरसों का तेल अच्छा होता है सर्दियों के लिए। मैं सरसों के तेल में ही बना रही हूँ। बहुत ज़्यादा खांसी और जुकाम के लिए बहुत फ़ायदेमंद रहता है ये, और घर की चीज़ है। हल्दी भी और अदरक दोनों चीज़ है, गर्म चीज़ है, इस वजह से थोड़ा और भून लेंगे 2 मिनट। देखिए हमारा बहुत अच्छी तरह से ये भून गया है, तो इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर दूंगी, जो कि है इसी कटोरी से मैंने लिया है, आधी कटोरी इतना मैं डाल दूंगी इसमें। अब ये पानी की वजह लगेगा जिसमें, तो ये छूट जाएगा जो हमारा चिपक गया है कढ़ाई में, बहुत अच्छे से छूट जाता है। और इसी में मैं अब ये है हमारा गुड़, तो मैं गुड़ ऐड कर दूंगी। जितना मैंने लिया था, आधी कटोरी पीसा था अपना अदरक और लहसुन, तो इसे अदरक और हल्दी, तो इतना ही मैं गुड़ डाल दूँगी इसमें। पक जाएगा भी ये, 2-3 मिनट तक पकेगा। उसके बाद थोड़ा गाढ़ा ही रहेगा, आप चम्मच से उठा के खा सकते हैं इसको, इतना गाढ़ा रहेगा। तो थोड़ा और पक जाइए। अभी गुड़ भी, पानी गुड़ में जो भी निकलता है गीला हो जाता है, इस वजह से भी थोड़ा ये हो जाए और बढ़िया से 2-3 मिनट तक पकाएंगे इसको बढ़िया। देखिए हमारा कितने अच्छे से पक रहा है। अभी और गाढ़ा हो जाए, थोड़ा थोड़ा हमारा गुड़ भी बचा गलने में, गल जाएगा तो ये हमारा बहुत ही अच्छा देसी जुगाड़ है सर्दियों के लिए। खांसी आपको आ रही बहुत दिन से नहीं ठीक हो रही, तो इसको बना के लीजिए, बहुत अच्छा होता है। अगर आप ऐसे नहीं खा सकते इसको, तो इसमें थोड़ा सा दूध डालिए, उसके बाद पका लीजिए, पी लीजिए, ये भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। कड़वा कम लगेगा, क्योंकि हल्दी भी है और अदरक ज़्यादा मात्रा में है। तो थोड़ा और गाढ़ा हो जाए, उसके बाद हम गैस को कर देते हैं ऑफ, 2 मिनट और। देखिए हमारा अच्छे से हो गया, ये सूख गया इतना ही गाढ़ा हमको चाहिए, तो हम गैस को कर देते हैं ऑफ। ये हमारा हो गया है तैयार। देखिए बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। ये हमारी दादी नानी बहुत ज़्यादा ही तैयार करती थी पहले के लोग, बहुत ही अच्छा होता है, क्योंकि घर की चीज़ है,
समझिए औषधि है ये। तो अगर आपको भी सर्दी जुकाम खांसी है तो इसको ज़रूर बना के लीजिए। इसको 2 चम्मच दिन में 3 बार लीजिए, 2-2 चम्मच करके, तो भी बहुत फ़ायदेमंद है। तो देखिए हम सर्व कर लेते हैं। देखिए कितना अच्छा है, देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है, खाने में भी उतना ही सही लगेगा। ये कड़वाहट नहीं रहेगी क्योंकि गुड़ डाल दिया है, मीठा ज़्यादा है। देखिए बहुत ही अच्छा बना है। अगर हमारा तरीका आपको अच्छा लगा हो खांसी जुकाम की दवा, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करिए। देखिए एकदम शहद की तरह है बिल्कुल। थैंक यू। आप इसको बना के 1 हफ्ते के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। थोड़ा और ज़्यादा बनाइए, बहुत ही अच्छे से चल जाता है 1 हफ्ता तक। और आप अगर रोज़ बना के खाइए तो भी बट सही है। 1 हफ्ते के लिए आप बना लीजिए। आपके घर में सर्दी जुकाम किसी को भी है, बहुत आराम देता है ये। खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है, बेकार नहीं है कि हाँ, बच्चों को भी अगर आप खिलाएंगे तो वो भी खा लेंगे बहुत आसानी से। बिल्कुल भी कड़वाहट रह नहीं जाती है गुड़ की वजह से। और भून लेते हैं तो इसकी जो कच्चापन है इसका, अदरक का और हल्दी का, वो दोनों चला जाता है। इस वजह से बहुत ही अच्छा स्वाद भी आता है इसका। तो आप भी बनाइए, अगर आपके घर में किसी को सर्दी जुकाम खांसी है तो ज़रूर बनाइए। बहुत ही टेस्टी है खाने में भी और बनाने में भी बहुत आसान, बहुत ही इजी एकदम। 15-20 मिनट में बनके तैयार हो जाती है। आप भी बनाइए और कमेंट करिए।